وقال الله تبارك وتعالى ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترؤن الجحيم ثم لترؤنها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. تمام قسم کی تعریف توصیف بزرگی و بڑائی اللہ تبارک و تعالی کے لیے ہے جس نے ہمیں بے شمار نعمتوں سے نوازا, ہماری ہدایت کا انتظام و انصرام کیا, اس کے بعد لاکھوں کروڑوں درود و سلام ہو ان مقدس اور پاک باز ہستیوں پر جن کو اللہ تبارک و تعالی نے انسانیت کی رہنمائی کے لیے, انسانیت کی ہدایت کے لیے چنا. خصوصی طور پر جناب محمد اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی اور آپ کے آل اور اصحاب پر جن کی محنتوں سے, کوششوں سے یہ دین ہم تک پہنچا ہے. آپ کے سامنے قرآن مجید کی 102 نمبر کی سورہ تلاوت کی گئی جس کا نام سورۃ التکاثر ہے. اس میں کل 8 آیتیں ہیں. سب سے پہلے اس آیت اس سورت کا ترجمہ دیکھ لیتے ہیں. زیادتی کی طلب نے, زیادہ چاہت نے تم کو غافل کر دیا ہے, یہاں تک کہ تم قبرستانوں میں آ پہنچے, ہرگز نہیں تم کو معلوم ہو جائے گا, پھر ہرگز نہیں تم کو معلوم ہو جائے گا تم کو عین الیقین حق الیقین ہو جائے گا, پھر تم جہنم کو دیکھ لو گے اور تم کو عین الیقین ہو جائے گا, اور اس دن اللہ تبارک و تعالی تم سے نعمتوں کے بارے میں سوال کرے گا. یہ اس سورت کا ترجمہ تھا. سب سے پہلی آیت الہاکم التکاثر. الہا عربی کا جو ورڈ ہے اس کا معنی ہوتا ہے, ایک مفسر لکھتے ہیں الہا ما یعنی و یحب, کہ الہا یلہی کا معنی یہ ہوتا ہے کہ آپ ایسی چیزوں سے غافل ہو جائیں, آپ کا دھیان ایسی چیزوں سے ہٹ جائے جو چیز ہمارے لیے ضروری ہو. اس ہٹنے کے لیے, اس غفلت کے لیے الہا کا لفظ اللہ تبارک و تعالی نے استعمال کیا ہے. تم کو غفلت میں ڈال دیا ہے. کس چیز نے غفلت میں ڈالا ہے؟ التکاثر, زیادتی کی چاہ نے. ابھی اللہ تبارک و تعالی نے کون سی چیز کی زیادتی, اس کا ذکر نہیں کیا ہے کہ کون سی چیز کی زیادتی نے انسان کو غفلت میں ڈال دیا ہے, اللہ نے اس کا ذکر نہیں کیا ہے. کیونکہ یہ بے شمار چیزیں ہیں جس نے انسان کو اس کے اپنے مقصد سے بھٹکایا ہے, جس کی وجہ سے انسان اپنے مقصد سے ہٹا ہوا ہے, یہ بے شمار چیزیں ہیں, اس لیے اللہ نے ذکر نہیں کیا کہ کس چیز نے. ہاں, جب غیر ضروری چیزوں کی چاہت بے انتہا بڑھ جاتی ہے, زیادہ اس کی طلب ہو جاتی ہے, تو انسان اپنے اصل مقصد سے بھٹک جاتا ہے. چاہے وہ دولت کی چاہ ہو, یا حسن کی چاہت ہو, یا اقتدار کی حوث ہو, یہ ساری کی ساری چیزیں اس میں داخل ہو جاتی ہیں. اور آپ اگر تاریخ سے آپ کا واسطہ ہو تو آپ دیکھیں گے کہ دولت کی چاہ نے لوگوں کو, بڑی سے بڑی حکومتوں کو خاک میں ملا دیا, اقتدار کی حوث نے انسان کے ضمیر کو زندہ دفن کر دیا. آپ دیکھتے ہیں انسان زندہ ہے, لیکن آپ کی نگاہ میں اس زندہ انسان کی کوئی حیثیت باقی نہیں رہتی ہے.
क्योंकि उसने इक्तदार की हवस में, इक्तदार की चाहत में वो जरायम अंजाम दिए हैं जो एक जिंदा रहने वाला हकीकी इंसान जो जिंदा हो वो हरकतें नहीं कर सकता है। जो ज्यादती की तलब जो इंसान को उसकी हकीकत से गाफिल कर देती है। आदमी के अंदर माल की हवस बड़ी कसरत से होती है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि इंसान उसकी उम्र जितनी बढ़ती चली जाती है, उम्र ज़्यादा हो रही है, आदमी बचपन से जवानी की तरफ, जवानी से फिर बुढ़ापे की तरफ चला जाता है, लेकिन दो चीज़ें ऐसी होती हैं कि इंसान उस सिलसिले में हमेशा जवान ही रहता है, वो उम्मीदें उसकी बढ़ती ही रहती हैं, कम नहीं होती। ला यज़ालु रजुलु शाबन इल्ला फिसनतैन, कि आदमी बराबर दो चीज़ों में उसकी उम्मीद, उसकी आरजू बढ़ती ही रहती है। हुब्ब दुनिया, एक पहली चीज़ दुनिया की मोहब्बत है। इंसान जितना उम्र दराज होता चला जाता है उसकी दौलत की ख्वाहिश उतनी ही ज़्यादा बढ़ती जाती है। वतूलुल अमल, और दूसरा उम्मीद है, उसकी नई नई उम्मीदें, नए नए ख्वाहिशात उसके अंदर जन्म लेते हैं। अभी उसकी ख्वाहिश कुछ और है, सालों के बाद उम्र घट रही है, मौत से करीब हो रहा है, उसकी ज़िंदगी का वक्त कम उसके पास बच रहा है, लेकिन उम्मीदें और ज़्यादा उसकी बढ़ती चली जा रही हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक और हदीस, आप फरमाते हैं लो काना لابن آدم واديا من ذهب احب ان يكون له واديا। ابن آدم کی کمزوری کیا ہے کہ اگر اس کے پاس سونے کی ایک وادی ہو، اس کی ضرورت، اس کی زندگی کی آسائش اتنی دولت میں بہت سکون سے گزر سکتی ہے، لیکن احب ان يكون له واديا، اس کی خواہش ہوگی کہ اس کے پاس دو سونے کی وادیاں ہوں۔ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं वलन यमला फाहु इल्ला तुराब, इंसान की जो ख्वाहिश है, उसकी जो चाहते हैं, वो सिर्फ कब्र ही पूरा कर सकता है। जहाँ ख्वाहिशें बंद हो गई वहाँ अब इंसान की ख्वाहिशें ख़त्म हैं, वहीं जा कर के उसकी ख्वाहिशों का सिलसिला रुक सकता है। एक शायर ने कहा हज़ारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले, बहुत निकले मेरे अरमान लेकिन फिर भी कम निकले। इंसान की ज़िंदगी में उसकी ख्वाहिशें बढ़ती ही रहती हैं। इसी तरीके से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे फरमाते हैं इस दुनिया में दौलत की चाहत में, उम्मीदों में इंसान बड़ी बड़ी ख्वाहिशें बनाता है और ग़लतियाँ भी करता है। और अल्लाह के रसूल फरमाते हैं अल्लाह तबारक व तआला जो तौबा करने वाले हैं अल्लाह उनके मग़फ़िरत करता है, उनको बख्श देता है। इंसान दुनिया में आया है तो ग़लतियाँ होना, कमियाँ उससे होना, कोताहियाँ होना, गाफिल हो जाना, ये सारी चीज़ें उसकी ज़िंदगी से जुड़ी हुई हैं। और उसको फौरन उससे वापस आना, अल्लाह को याद कर लेना, अल्लाह से तौबा कर लेना, ये इंसान की एक खूबसूरत इंसान की, एक अच्छे इंसान की पहचान है। और अल्लाह तबारक व तआला उसको बख्श देते हैं, माफ़ कर देते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस आप फरमाते हैं यकूलुल इंसान माली माली, इंसान कहता है कि मेरा माल है, मेरा माल। दौलत की चाहत ने आज दुनिया की जो हालत है उसकी एक बहुत बड़ी वजह दौलत है, कि आज दौलत की अहमियत इंसान की खुद की ज़िंदगी से ज़्यादा हो गई है। दौलत की अहमियत रिश्तेदारों से ज़्यादा हो गई है, माँ बाप से, बेटे और बेटियों से भी ज़्यादा हो गई है। इंसान ये नहीं चाहता है कि मैं अपनी दौलत जो कमा रहा हूँ करोड़ों और करोड़ों, उसमें से कुछ कम हो जाए और मैं अपने बच्चे को वक्त दे सकूँ, वो ऐसा नहीं चाहता है। दौलत बढ़नी चाहिए, चाहे बच्चे को वक्त ही ना एक बाप दे सके, एक माँ वक्त ना दे सके।
जब माँ और बाप अपने बच्चों को वक्त नहीं देते हैं, किस लिए? दौलत की चाह में। इंसान की ज़रूरत जितने पैसे से हो सकती है और अच्छी गुजर सकती है, बेहतरीन ज़िंदगी आदमी गुजार सकता है, उसके बावजूद भी वो अपने बच्चों को इसलिए वक्त नहीं दे पाता है क्योंकि उसको और ज़्यादा पैसे की चाहत है, और ज़्यादा वो कमाना चाहता है। आपके बच्चों को आपके प्यार और मोहब्बत की ज़रूरत है, और कई दफ़ा ये आपकी दौलत से कहीं ज़्यादा उन बच्चों को ज़रूरत होती है आपके माँ के प्यार और मोहब्बत की। जब बच्चों को घर में प्यार और मोहब्बत नहीं मिलेगा, माँ बाप से नहीं मिलेगा, भाई बहनों से नहीं मिलेगा, तो एक इंसान मोहब्बत का, प्यार का भूखा होता है, वो उस चीज़ को बाहर तलाश करेगा। ये दौलत इसका बहुत बड़ा सबब है। तो इंसान दौलत की चाह में कहाँ से कहाँ चला जाता है। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, तीन तरह का माल इंसान का है, मा अकला फअफना, जो उसने खा लिया, बच्चों को खिला दिया, बीवी को खिला दिया, रिश्तेदारों को, लोगों को खिला दिया, फअफना, वो ख़त्म हो गया, ये उसका माल है। वमा लबिसा फअबला, अल्लाह ने जो तौफीक दी, घर खरीदा, अपने कपड़े पहने, अपनी ज़िंदगी पर इस्तेमाल किया, वो बोसीदा हो गया, उसका लिबास है। वमा आता फअक़ना, और जो उसने अल्लाह के रास्ते में ख़र्च किया और हमेशा के लिए इस अल्लाह के रास्ते में ख़र्च करने को आखरत की ज़िंदगी के लिए, उखरवी ज़िंदगी के लिए उसने सेव कर लिया, संभाल कर रख लिया, बाकी जो माल है फहुवा ज़ाहिबुन, वो जाने वाला है, ये उसका माल नहीं है, उसने कमाया है लेकिन अपने लिए इस्तेमाल नहीं किया। फहुवा ज़ाहिबुन व तारिकुहु लिन्नास, वो जाने वाला है और दूसरों के लिए वो छोड़कर जा रहा है। अगर दूसरों ने उसकी दौलत का इस्तेमाल अल्लाह की इताअत फरमा बंदगी के लिए किया तो अल्लाह तबारक व ताला उसको सवाब दे सकता है, और अगर उसने उसकी दौलत का इस्तेमाल उसके लिए नहीं हुआ तो कोई फ़ायदा उसको हासिल होने वाला नहीं है। तो इंसान को ये दौलत की चाह ने, रुतबे मरतबे ओहदे की मनसब ने, चाहत ने हलाक कर दिया है, असल चीज़ से गाफिल कर दिया है। असल चीज़ क्या है हमारी ज़िंदगी में? अल्लाह की रज़ा, अल्लाह की खुशनुदी, अल्लाह राज़ी हो जाए, इबादत, अल्लाह की बंदगी, यही तो हमारी ज़िंदगी का मकसद है। इसीलिए अल्लाह तबारक व ताला ने पैदा किया है कि एक बंदा इस दुनिया में अल्लाह का बंदा बन करके रहे, अल्लाह की इबादत करे, अल्लाह की फरमाबरदारी करे। अंबियाए किराम का इतना तवील सिलसिला अल्लाह ने शुरू किया, मोजज़ात दिए, उनके असहाबे कराम थे, सारी के सारी जो शख्सियतें थीं, जो मेहनतें, जो काविशें की, वो इसीलिए ताकि बंदा अल्लाह का बंदा बनकर रहे, अल्लाह की मुखालफत ना करे, अल्लाह की ज़मीन पर, अल्लाह की धरती पर है और अल्लाह की मुखालफत ना करे, अल्लाह तबारक व ताला की इबादतें करते रहे, करता रहे। ये अहम चीज़ है कि इंसान अल्लाह की इबादतों में लगा रहे, अल्लाह को राज़ी करने की कोशिश करे, जन्नत को हासिल करने की कोशिश करे। अल्लाह को मुत्तकातुर हत्ता ज़ुरतुमुल मकाबिर, यहाँ तक कि तुम कब्रस्तानों में जा पहुँचे। ये आयत जो है अल्लाह ने इसमें मकाबिर का लफ्ज़ इस्तेमाल किया, ध्यान से सुनिएगा इस चीज़ को। अल्लाह ने ये नहीं कहा कि तुम कब्र में पहुँच जाओगे, नहीं, अल्लाह ने ये भी नहीं कहा तुम कब्रों में पहुँच जाओगे, कब्र और फिर उसकी जमा है कब्रों, अल्लाह ने कब्र का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं किया, अल्लाह ने मकाबिर का लफ्ज़ इस्तेमाल किया। मकबरा बोलते हैं कब्रस्तान को, और उसकी जमा है मकाबिर, यहाँ तक कि तुम कब्रस्तानों में पहुँच जाओगे। क्या बताना चाह रहा अल्लाह तबारक व ताला? तुम कब्रस्तानों में जिनको देख रहे हो, जो लाशें पड़ी हुई हैं, जो मिट्टियों के नीचे दफन हैं, उनकी भी वही ख्वाहिश थी जो तुम्हारी ख्वाहिश है, उनको भी उन्हीं सारी चीज़ों ने गाफिल कर रखा था जो जिन चीज़ों ने तुमको गाफिल किया अल्लाह तबारक व ताला के जिक्र से, अल्लाह की याद से। वो आज कब्रों में पड़े हुए हैं, कब्रस्तानों में लेटे हुए हैं, तुम्हारी आंखों के सामने वो सारी चीज़ें तुम देख सकते हो। हत्ता ज़ुरतुमुल मकाबिर, यहाँ तक कि चाहत रखते रखते तुम ज़रूरी चीज़ों से अपना ध्यान हटा करके इस दुनिया से तुम कब्रस्तानों में चले जाओगे। हत्ता ज़ुरतुमुल मकाबिर, और अल्लाह तबारक व ताला ने देखें यहाँ जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया ज़ुरतुम, ज़ुरतुम का मतलब क्या होता है?
आप किसी को देखने जाते हैं, मुलाकात करने के लिए जाते हैं, चंद लम्हे के लिए, चंद वक्त के लिए। ज़ारा का मतलब होता है विजिट करना। आप जाते हैं किसी के पास तो हमेशा रह जाते हैं? नहीं, कोई हमेशा नहीं रहता है। वो एक मुख्तसर की सी मुलाकात होती है, आप कुछ वक्त ही के लिए वहाँ रुकते हैं। अब्दुल अजीज़, उमर बिन अब्दुल अजीज़ खलीफा हैं मुसलमानों के, उमवी दौर के। वो जब ये आयत तिलावत करते हैं, उनके साथी बैठे हुए होते हैं, कहते हैं मा अरा अज़ियारत, मैं ये जो ज़ियारत का लफ्ज़ है, हत्ता ज़ुरतुमुल मक़ाबिर, मैं समझता हूँ ये जो ज़ाहिर है, जो ज़ियारत करने वाला है, वो हमेशा रहने वाला नहीं है। ला बुद्द अन यरजिअ इला मक़अदिही, ज़रूरी है कि वो अपने असल ठिकाने की तरफ वो जाएगा, और उसका असल ठिकाना या तो जन्नत है या जहन्नम है। अल्लाह की रज़ा उसने हासिल की है कि नहीं हासिल की है? इंसान कब्रों में जब जाएगा तो हमेशा के लिए नहीं जाएगा, वो उसका आखिरी पड़ाव नहीं है। वहाँ से उसको जाना है, किसी की मुद्दत कम होगी, किसी की ज़्यादा होगी, लेकिन वो फाइनल डेस्टिनेशन आपका नहीं है। वहाँ से आपको उठना है, क़यामत का दिन जब कायम होगा, आप वहाँ अपने आखिरी मंजिल की तरफ वहाँ से आगे बढ़ेंगे। जो आपकी मंजिल होगी, जो आपने कमाया होगा, वहाँ से आपको मिलने वाला है। हत्ता ज़ुरतुमुल मक़ाबिर, यहाँ तक कि तुम कब्रस्तानों में चले जाओगे, वहाँ देख लोगे। ये इंसान, इसकी कमज़ोरियाँ, इसकी कमियाँ अल्लाह तबारक व तआला ने इसको बयान किया है। आप देखें कितनी खूबसूरत बात अल्लाह तबारक व तआला ने कही है, बल तुहिब्बुनल आजिला, तुम क्या चाहते हो, जल्दी को तलब करते हो। हम किस चीज़ के आगे पीछे भागते हैं? जिन चीज़ों का सवाब या दुनिया में जिन चीज़ों का रिवार्ड हमें जल्दी मिल जाता है, जो फ़ायदे हमको जल्दी हासिल होते हैं, हम उसकी तरफ भागते हैं। हमारा गैब पर तो ईमान है, लेकिन जो गैब में हमको फ़ायदा होने वाला है, मरने के बाद जो हमको फ़ायदे मिलने वाले हैं, उसकी तरफ हमारा ध्यान कम होता है, और जल्दी जो चीज़ें वक्ती तौर से जो फ़ायदे मिलने वाले होते हैं, वह हम उनकी तरफ जल्दी भागते हैं। इंसान की कमज़ोरी है। अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान की इसी कमज़ोरी को मुख्तलिफ आयतों से दूर करने की कोशिश की, उनको यकीन दिलाया है कि आखिरत की ज़िंदगी जो है वो याद रखने वाली चीज़ है, उसके लिए ये दुनिया की ज़िंदगी तैयारी की जगह है। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कल्ला सौफ तअलमून, हरगिज़ नहीं तुम जान लोगे, सुम्म कल्ला सौफ तअलमून, हरगिज़ नहीं, फिर हरगिज़ नहीं तुम उसको जान लोगे, यानी जो ज़िंदगी तुम्हारी आने वाली है वो तुमको मालूम हो जाएगा। अल्लाह ने किस तरीके से उसलूब अपनाया कि एक आदमी किसी को नसीहत करता है, उसको कहता है जो मैं कह रहा हूँ वो होकर रहेगा, फिर से सुन लो, जो मैं कह रहा हूँ वो होकर रहेगा। अल्लाह तबारक व तआला ने कहा जो गफलत में पड़े हो याद रखो, जो चीज़ें कही जा रही हैं गैब की चीज़ें हैं, तुमने नहीं देखा है, वो चीज़ें वाक़े होने वाली हैं, वो तुम्हारे साथ पेश आने वाली। अल्लाह ने एक और इसमें बड़ी खूबसूरत बात कही, जो यकीन के दर्जे होते हैं, इंसान का जो इल्म होता है, इससे पहले भी मैंने ज़िक्र किया कि उसका एक लेवल होता है। एक इंसान जब किसी चीज़ को उसको बताया जाए तो वह इल्म हो जाता है, और फिर जब कई लोग उसको बता देते हैं तो उसके पास उस चीज़ का एक यकीनी दर्जे का इल्म होता है, उससे और ऊपर की बात होती है, और फिर जब उस चीज़ को अपनी आँखों से देखता है तो उसको अरबी में ऐनुल यकीन, जो अल्लाह तबारक व तआला ने इसमें ज़िक्र किया है, जब इंसान अपनी आँख से देख लेता है और जब उससे उसका वास्ता पड़ जाता है तो हक्कुल यकीन हो जाता है। इस सूरह में अल्लाह तबारक व तआला ने उसका ज़िक्र किया है। ज़िक्र इस तरीके से अल्लाह ने किया है कि तुम जब इंसान दुनिया में आयतों के ज़रिए से, अहादीस के ज़रिए से उसको बताई जा रही हैं कि क़यामत का दिन आने वाला है, आपको अपने अमाल का बदला मिलेगा, और फिर जब इंसान कब्र में जाएगा, दुनिया की ज़िंदगी उसकी ख़त्म हो जाएगी, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं
इदा मात अहदुकुम, जब इंसान तुम में से किसी का इंतकाल हो जाता है, उरिज़ा अलैहि मक़अदुहू, तो उसका जो असल ठिकाना है वो कब्र में दिखाया जाता है, सुबह शाम उस पर उसका ठिकाना जाहिर किया जाता है कि वो कहाँ जाने वाला है, उसको वहां बताया जाता है। और जब उसको बताया जाता है कि जब तुम उठाए जाओगे अल्लाह तबारक व तआला तुम्हें इसमें दाखिल करेगा, एक तो वहां इंसान को बताया गया, और फिर जब क़यामत कायम होगी, हश्र का मैदान होगा, जिस तरीके से इंसान इकट्ठा होंगे ऐसे ही जन्नत और जहन्नम को भी खींच कर लाया जाएगा, और लोग अपनी निगाहों से जन्नत और जहन्नम को देख लेंगे। अल्लाह तबारक व तआला ने उसके बारे में कहा लतराउन्नल जहीम, वो अपनी आंखों से जब जहन्नम को देख लोगे तो तुम्हें आइनुल यकीन हो जाएगा कि हाँ जहन्नम ये हक है, ये सच है, ये हमारे सामने है, हम अपनी आंखों से देख रहे हैं। और जो बदनसीब किस्म के लोग होंगे जिनकी बदआमाली की वजह से, बदकिरदारी की वजह से उसमें दाखिल हो जाएंगे, अल्लाह तबारक व तआला ने उनके सिलसिले में कहा कि उन्हें हक़ुल यकीन वाक़े हो जाएगा, उनको इल्म हो जाएगा कि हाँ जो सारी चीज़ें थी जो हमने अपनी आंखों से देखा, जो हमने सुना, उसे अब उसमें आज हम वाक़े हो गए हैं। तो उसको अल्लाह तबारक व तआला ने हक़ुल यकीन से ताबीर किया है कि इंसान उसमें वाक़े हो जाएगा। सारी कितनी भी गफलत में हम पड़े हों, क़ुरान का ये उसलूब देखें किस तरीके से अल्लाह तबारक व तआला ने दुनिया की ज़िंदगी जो कम मुद्दत की है, मुख्तसर मुद्दत की है, और आखरत की ज़िंदगी जो हमेशा हमेशा की ज़िंदगी है, उससे जो इंसान गाफिल है अल्लाह ने झिझोड़ा है, अल्लाह ने जगाया है कि इस दुनिया की ज़िंदगी से, जो तुम पड़े हुए दुनिया की ज़िंदगी को तुमने हकीकी ज़िंदगी समझ ली है इसको भूल जाओ, और अल्लाह तबारक व तआला ने जो आखरत की ज़िंदगी, जो अबदी ज़िंदगी है, जो हमेशा की ज़िंदगी है, उसके लिए तैयारी करो। अल्लाह तबारक व तआला ने हमें बेशुमार नियमतें दी हैं, और अल्लाह तबारक व तआला उन नियमतों के बारे में क़्यामत के दिन हमसे सवाल करेगा। आखिरी आयत का टुकड़ा यही है कि उस दिन तुमसे नियमतों के बारे में सवाल किया जाएगा, पूछा जाएगा। मैं हमेशा कहता हूँ कि एक इंसान कुछ भी नहीं है, जितना भी है जो भी है वो सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला की वजह से। अगर हमारे पास हमारी ज़िंदगी है तो अल्लाह ने हमको दी है, हम क्या थे? कुछ नहीं थे। अल्लाह तबारक व तआला ने जिक्र किया इंसान क्या है? कुछ नहीं है। अल्लाह तबारक व तआला ने उसको कुछ नहीं से उसको वजूद बख्शा है, उसको ज़िंदगी दी है, और कैसी ज़िंदगी? अल्लाह ने उसको इंसान बनाया, अल्लाह ने उसे इंसान बनाया है। अपनी जितनी मखलूक़ात अल्लाह तबारक व तआला ने पैदा की हैं सबसे अशरफ बनने का मौका दिया है कि इंसान सबसे बेहतर बन सकता है अल्लाह की फरमा बरदारी करके, अल्लाह की इबादत करके। बल्कि अल्लाह तबारक व तआला ने मुतलक कहा जाए तो इंसान तमाम मखलूक़ात में सबसे अफजल और बेहतर है। हमारे पास जो भी है वो सब अल्लाह का अदा करदा है। अल्लाह तबारक व तआला ने इसीलिए क़्यामत के दिन सवाल करेगा हमसे, सवाल हमसे होगा कि जो नेमतें अल्लाह ने हमको दी हैं उसका हमने कैसे हक अदा किया है, उसको हमने कैसे इस्तेमाल किया है। ये सवाल अल्लाह तबारक व तआला क़्यामत के दिन हमसे करेगा और हमको इसका जवाब देना है। अल्लाह तबारक व तआला एक इंसान को खाना और पानी देता है, उससे भी उसके बारे में भी सवाल होगा। एक हदीस है, हदीस कुदसी है, अल्लाह तबारक व तआला कहते हैं क़्यामत के दिन मंदिर सवाल करेंगे, मैंने तुझे खाना खिलाया, मैंने तुझे पानी पिलाया, अना शुक्रु ज़ालिक, उसका शुक्र कहाँ तुमने अदा किया। ये सवाल होगा एक बंदे से हर नियमत के बारे में जो अल्लाह तबारक व तआला ने उसको दिया है। हदीस में देखें आप अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं ला तज़ूलु क़दमा इब्न आदम, कि इब्न आदम का जो कदम है वो हिल नहीं सकता अल्लाह के सामने से, हत्ता युसअला, यहाँ तक कि वो अल्लाह ताला उसे सवाल कर ले। अब हदीस में बड़ी नियमतों का तस्करा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया है कि सवालात क्या किए जाएंगे, अन उम्रिही फीमा अफना, पूरी ज़िंदगी इतना लंबा वक्त अल्लाह तबारक व तआला ने दिया है इसको खर्च कहाँ पर किया है,
गुजारा कहाँ पर है, आपकी ज़िंदगी का मकसद क्या था और आप अपना ज़्यादा वक्त कहाँ गुजारते थे। अनुम्री ही फी माफना, कहाँ गुजारा है। और जो कुछ तुमने इल्म हासिल किया, अल्लाह के बारे में जाना, नबी के बारे में तुमको मालूम हुआ, शरीयत का इल्म हुआ, तुमने उस पर कितना अमल किया है, ये भी सवाल होगा। इसलिए अहले इल्म का तरीक़ा ये होता है, उलमा जो होते हैं उनका तरीक़ा ये होता है कि कोई भी हदीस जब वो पढ़ते थे उनके इल्म में वो हदीस होती थी, आती थी पहली मर्तबा, तो वो कोशिश करते थे कि ज़िंदगी में एक मर्तबा इस हदीस पर ज़रूर अमल कर लें, चाहे हमारा उससे वास्ता पड़े ना पड़े, हमें वो चीज़ हमसे हमारे ज़रूरत से टकराए ना टकराए, ज़रूर उलमा और जो अच्छे लोग होते हैं उस पर अमल करने की कोशिश करते हैं। इमाम अहमद कहते हैं कि मैं हदीसें पढ़ रहा था, मैंने देखा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस मेरे सामने से गुजरी, इहतजमा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फअअता हज्जाम दीनारन, कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मरतबा पूछना लगवाया, हजामा कराया, और जो हजामा करने वाला था उसको आपने कुछ दिया। कहते हैं कि मैंने भी हजामा करने वाले को बुलाया और हजामा लगवाया, उसको कुछ दिया। क्यों करते थे ऐसा वो, कि उनको लगता था अल्लाह के रसूल सल्लम की सुन्नत हम तक जो भी पहुंचती है, सुन्नत या कह लीजिए मुस्तहब आमाल जो भी पहुंचते हैं, नबी से मोहब्बत का तकाजा यह है कि एक मर्तबा ज़िंदगी में ज़रूर उस पर अमल किया जाए। और आज भी अहले इल्म ऐसे मौजूद हैं कि जब भी नबी की किसी सुन्नत का उनको खबर होती है, पता चलता है, तो कोशिश करते हैं कि एक मर्तबा इस पर ज़रूर हम अमल कर लें, ताकि एक इल्म का जो तकाजा है, हदीस का एक इल्म का जो तकाजा है वो पूरा हो जाए, कि हमको मालूम हुआ तो हमने उस सुन्नत पर अमल किया है। तो इंसान से पूछा जाएगा कि उसने अपनी ज़िंदगी कहाँ खर्च की है, और जो कुछ उसने सीखा है नबी के बारे में, शरीयत के बारे में, अल्लाह तबारक व तआला के बारे में, उस पर कितना अमल किया। इसी तरीके से उस दिन बंदे से सवाल होगा, मिन अयन तसबहू वफीमा अनफ़क़हू, कि उसने कमाया कहाँ से है और ख़र्च कहाँ किया है। ये इस्लाम आपको बताता है, दुनिया की ज़िंदगी जाएंगे, इस्लाम को आप अगर नहीं देखेंगे तो आप कुछ भी कमा सकते हैं, कहीं से भी कमा सकते हैं और कहीं भी ख़र्च कर सकते हैं। ये दुनिया, ये कायनात अल्लाह की बनाई हुई है, अल्लाह तबारक व तआला आपको रास्ता बताता है कि आपको कमाना कहाँ से है और ख़र्च कहाँ कहना है। इंसान इसमें आज़ाद नहीं है कि दौलत कमा ली है अगर हलाल तरीके से तो हराम में भी ख़र्च कर सकता है, ऐसा नहीं है। दोनों सवालात आपसे होंगे, मिन अयनक तसबहू, कि आपने कमाया कहाँ से है, वफ़ीमा अनफ़क़हू, और फिर ख़र्च कहाँ पर किया है। दोनों सवालात हमसे होंगे और दोनों का जवाब हमको देना है। अल्लाह तबारक व तआला ने बेशुमार नेमतें दी हैं, हर नेमत का इस्तेमाल करते हुए हमें ये एहसास होना चाहिए कि अल्लाह तबारक व तआला हमसे इस नेमत के बारे में पूछेगा। इंसान के पास अगर कोई नेमत है, कोई अल्लाह तबारक व तआला ने फ़ज़ल और करम उसके ऊपर किया है, तो ये अल्लाह तबारक व तआला की तौफीक से है, वो अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से है, ये अल्लाह तबारक व तआला ने तकसीम की है। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि जिसको अल्लाह ने दौलत सबसे ज़्यादा दी है उसके पास जहन और दिमाग भी सबसे ज़्यादा हो, नहीं, अल्लाह तबारक व तआला की तकसीम है। अल्लाह जिसको चाहे कम दे, जिसको चाहे ज़्यादा दे, जिसको चाहे दरमियान में रखे, ये अल्लाह तबारक व तआला का फ़ैसला है। इंसान अपनी कोशिशों से वो सब हासिल नहीं कर पाएगा जो वो चाहता है, अल्लाह ने जो मुकद्दर कर रखा है इंसान कोशिश करता है और अल्लाह तबारक व तआला उसको अता करता है। तो ये सूरतुल तकासुर की मुख्तसर तफसीर थी, जिसमें अल्लाह तबारक व तआला ने इस दुनिया की हकीकत को वाज़ेह किया है और ये बताना चाहा है कि आखिरत की ज़िंदगी, जो हमारी ज़िंदगी आने वाली है, अबदी ज़िंदगी जो है, हमेशा की ज़िंदगी है, उसको तुम्हें फरामोश नहीं करना है,
भूलना नहीं है, जो चीज़ें वक्ती हैं उसके पीछे पड़ करके अपनी असल चीज़ को आपको ज़ाये और बर्बाद नहीं करना है। अल्लाह तबारक व ताला हमें तौफीक दे कि हम जब तक जिएं अल्लाह तबारक व ताला के मुताबिक जिएं, जब तक हमारी ज़िंदगी हो हम अल्लाह तबारक व ताला की इबादत करते हुए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत और आपकी इताअत और फरमा बरदारी करते हुए गुजारें। अल्लाह तबारक व ताला तौफीक दे कि हम हमेशा निजी करते हुए गुजारें, तालीम हासिल करें, दीनी तालीम को अहमियत दें। हमारे जो भाई बीमार हों, तकलीफ़ में हों, परेशानी में हों, अल्लाह तबारक व ताला उनको शिफा दे, उनकी तकलीफ़ों को उनकी परेशानियों को दूर करे। आमीन। वसल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، ولذكر الله تعالى أولى وأزل وأتم أكبر، والله يعلم ما تصنعون. يا الله.